फ्राइड गोभी की रोटी बन सकती है, ये आपको नहीं पता होगा। ये देखिए, तो चाइना में बनाया जाता है। सबसे पहले देखिए क्या किया, गोभी को पूरा फ्राई करके पूरा फ्राई कर दिया और ये ना पंचिंग प्रेस वाला मशीन रखा, इसमें रख के अच्छे इसको दबा देगा और सारा तेल बाहर निकाल देगा। ये देखिए भाई, और ये पूरा जितना उसका तेल था बाहर निकल गया, सारा तेल बाहर निकाल दिया। अब उसके बाद देखना उसको निकालेगा। अरे क्या भाई, ये देखो पूरा एकदम दब गया है अरे भाई, और ये रोटी जैसा बन गया। देखो बीच में प्लेट लगाया हुआ था और ये पूरा रोटी बन गया है। इसको आराम से इसको आप तल सकते हो, फ्राई कर सकते हो, खा सकते हो। हाँ, ऐसे भी खा सकते हो ब्रेड की तरह। भाई कुछ अलग ही है यार, चाइना के लोग कुछ अलग ही दिमाग लगाते हैं।